नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, यह वीडियो मैं विशेषकर उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो आसाम राइफल में जो क्लर्की की जो भर्ती आई है उसका वे टाइपिंग टेस्ट देने वाले हैं। दोस्तों, आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आपने घर पर किस प्रकार से टाइपिंग का अभ्यास करना है और मैं आपको एक 10 मिनट का सेट निकाल के दिखाऊंगा। इस वीडियो को पूरा जरूर देखना दोस्तों। अगर आप लोग नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसमें आपको टाइपिंग से जुड़ी हुई जानकारियाँ मिलेंगी। दोस्तों, एक तो लाइन बाय लाइन इंटर करके आपने टाइपिंग का अभ्यास करना है। जो वेबसाइट में आपको बताऊंगा, इस वेबसाइट में आप अभ्यास करोगे तो इससे आपकी स्पीड ज़्यादा बढ़ेगी और ये एक एक्यूरेट अभ्यास होगा। इसका अभ्यास का आपको फ़ायदा भी मिलेगा क्योंकि सेम इसी प्रकार की टाइपिंग वहाँ होने वाली है, तो इसका आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और दोस्तों, जो बड़े वर्ड होते हैं ना, उनमें अधिकतर लोगों की गलतियाँ होती हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि उस गलतियों को आप कैसे कम कर सकते हैं, कैसे वो गलतियां आपकी नहीं होंगी। ये मैं आपको टाइप करके भी दिखाऊंगा, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। दोस्तों, बड़े वर्ड में अगर आप इस तरीके से आप टाइप करोगे जैसे मैंने बता रखा है, तो आपकी गलतियां ना के बराबर होंगी, इसलिए वीडियो को पूरा देखना। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको टाइप करके दिखाता हूँ मैटर। दोस्तों, अब स्टार्ट कर रहा हूँ मैं टाइपिंग। ALMOSTALL 195 COUNTRIESIN WORLD। देखिए, जैसे ही आपका वर्ड पूरा होगा तो इंटर टाइप करेंगे, उसके बाद इंटर दबा देना। HAVREAL LIFEANIMAL SSTHEIR NATIONAL ANIMAL BUT 6 OFTHEM HAVEMYTHICAL ANIMALS SCOTLAND FOR INTED UNICORN THEIR NATIONAL PPSI WAS BRIEFLY the LARGEST MILITARY in the world THIS HAPPENED WHEN the SOVIET UNION TRADED FLEETS SU। देखिए कितना ये बड़ा शब्द है, SUBMARINES। ऐसे बोल बोल के टाइप करेंगे। एंड BOATS 2PAY। जो छोटे वर्ड हैं उनको डायरेक्ट टाइप कर देना, उनको नहीं भी बोलोगे चलेगा। SCOTTISH WILLIAMINA FLEMING DISCOVEREDTHOUSANDS। ये देखिए बड़े बड़े शब्द हैं। OFST, देखिए बैक स्पेस का इस प्रकार से यूज़ कर लेना। ARS स्पेस दबाने से पहले WHITE DWARBES HORSEHEAD NEBULA THISOPPORTUNITY is thanks to a HARBARD OBSER VATORY DIRECTOR who HIRED her to PROBPOINT GORTON RAMSAY HAS a PROJECT in a
LONDONPRISON and PEACHES INMATESHOW BAKE THISGAVETHINMATES the WRK EXPERIENCETHEYNEED WHEN वे फिनिश THEIR SENTENCES इन। ठीक है, अगर नंबरों का अभ्यास ऐसे नहीं किया है तो एक ही उंगली से दबा दे देना सारे नंबर, कोई दिक्कत नहीं है। 1998 इस प्रकार से एक उंगली से दबा देना। SONYHAD द CHENCE। एक्यूरेसी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा तेज भी टाइप नहीं कर रहा हूँ मैं। द RIGSTS टू MOST ऑफ द MARBEL CHARACTERS HOWEVER THYONLY BOUGST the RIGSTS FORSTIDERMAN STATING that no one CARESABOUT CHARACTERS DESPITE BEING BEAR BLACK BEARSARE ANDLOOKING ASTHREATENING ASPOSSIBLE DO not try this on PURPOSE THOUGH WHE देखिए WHEN UTHINK of WHERE CAMELS CAME FROM UPROBABLY THINKOF the TSERT in the MIDDLE EAST HOWEVER 88 SOME POINT the MIDDLE EAST HAD to CMELS and SAND FROM to AUST RALIA DUE to SHOR TAGE ONE WULD ASSUME THAT AMERICAN BACK Yes, you will come in just BLACK SURPRISINGLY। देखिए ये बड़ा वर्ड है, फिर भी मिस्टेक नहीं होगी आपके अगर ऐसे बोल के टाइप करोगे तो। द BLACK BERSCAN INCLUDE COLORS LIKE BLONDE CINN AMON BROWN WHITE AND EVEN SILVER BLUE ALTHOUGH WECMOBIE TRAILERS BEFORE THEACTUALMOVIE This has not ALWYS always
BEFORE, देखिए 1930 टाइप करना है। तो देखिए एक ही हाथ से आप टाइप कर सकते हैं 19, अगर आपने अभ्यास नहीं किया है तो। जिसने अभ्यास किया है तो वो तरीके से करें, नहीं तो आप एक ही उंगली से टाइप कर लेना, नंबर कम आएंगे। देखिए MOVIE TRAILERS APPEREDAFTER the MOVIE GIBING TSEM the NAME TRAILERS ANYONE WOLIBES ANTARCTICA is THERE to WORK for SCIENTIFIC RESEARCHSTATION DESPIT। देखिए ये 10 मिनट हमारे पूरे हो चुके हैं। अब ये कैलकुलेशन आ जाएगी इसमें कितनी स्पीड है। ये देखिए आप देख सकते हैं सामने पर 36 की स्पीड आई है और 100% एक्यूरेसी आई है। नेट स्पीड ये देख लीजिए, हमारी 36 की नेट स्पीड है हमारी। दोस्तों शब्दों को जब आप बोल बोल के टाइप करोगे तो वो अभ्यास सिर्फ आपने घर पे करना है। जब आप टाइपिंग टेस्ट देने जाओगे, असम राइफल का जब टाइपिंग टेस्ट दोगे तो वहाँ आपने बोल बोल के टाइप नहीं करना है, क्योंकि वहाँ बोल बोल के टाइप करना मना होता है ऊँची आवाज़ में। इसलिए आप घर पर इस प्रकार का अभ्यास कर सकते हैं और वहाँ मन मन में बोलकर आप टाइप करना अगर बड़े वर्ड आएंगे तो। और दोस्तों इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे जब, तो आपको एक 10 मिनट टाइपिंग साउंड का एक वीडियो मिलेगा। उस वीडियो को आप देखना और उसको मीडियम स्पीड में चला देना और उसके साथ साथ में टाइपिंग का अभ्यास करना। उससे ये होगा कि आपको कीबोर्ड की जो साउंड होगी उसकी प्रॉब्लम नहीं होगी, घर से आपकी आदत बने रहेगी। तो फ्रेंड्स आपको मैंने टाइप करके दिखा दिया, 10 मिनट की टाइमिंग में टाइप करके दिखा दिया। आपने भी इसी प्रकार से टाइपिंग करनी है, घर पर इसी प्रकार से अभ्यास करना है। इससे क्या है, आपके जो बड़े शब्द होते हैं ना उनमें आपकी गलतियाँ नहीं होंगी और आपकी एक्यूरेसी बने रहेगी और स्पीड भी इसमें बनी रहेगी। तो इस प्रकार से आप अभ्यास करेंगे ना तो आपको ज़रूर एक अच्छी स्पीड भी मिलेगी और अच्छी एक्यूरेसी भी मिलेगी और आप इस टेस्ट को निकालोगे। और कोई भी दिक्कत आती है ना टाइपिंग से जुड़ी हुई तो आप मुझे कमेंट कर देना और कमेंट में ये भी बता देना आप इसी वेबसाइट में अभ्यास करते हैं या और कोई दूसरी वेबसाइट में अभ्यास कर रहे हैं। अगर कोई इस प्रकार का दूसरा ऐप या वेबसाइट है आपके पास तो आप मुझे कमेंट में बता देना। तो चलिए फ्रेंड्स मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय।